ये सारा ढोल लेके आता है। ये ध्यान नहीं रहा। कौन करेगा उसके लिए? बट अभी रास्ता मेरे हिसाब से जब तक सिचुएशन क्लियर नहीं होता ना टिकट छूटना तो काठमांडू तक आ सकते हैं। उसके बियॉन्ड जब तक क्लियर ना हो ना दे शुड नॉट ट्रैवल। बूढ़े लोग को उन्होंने निकाला है। 2 लेडीज। नहीं बूढ़े लोग को निकाला, यंग पीपल